तो अज ये बंदा रखा होया है, वेखो चेक करो तुम ज़रा। है बंदा टावर ते भी चाड़िया मैं, ठीक है, क्या बात है। उस्ताद जी कदी चाड़े जे बंदा टावर ते? है वेखो लाहौर शहर दे विच AC होई AC, प्लेटां भी धोई जाने, सर्विस करी जाना। उस्ताद जी माशाल्लाह कम बड़ा है पर पैसे बड़े थोड़े देंदे ने, रोटी ही महा पूरी होंदी है। करिए कि रोटी बड़ी महंगी है, तेल बड़ा महंगा है। बाकी लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो उस्ताद जी। ते अपना यूट्यूब चैनल है, अपना फेसबुक चैनल है, अपना चेता भुल गया और कदा चैनल याद कराओ यार मैंने।